वेलकम टू माय चैनल सुशील सिंह ब्लॉग्स। और कैसे हैं आप सभी बताइएगा कमेंट करके। और आज का ब्लॉग से कुछ खास दिखाते हैं आप लोग को। मैं अपना पेड़ का पक गया है, आप लोग देख सकते हैं मेरा पेड़ का अमरूद। और बाबू चढ़े हुए हैं तोड़ने के लिए। और इधर देखिए तोड़ रहे हैं अमरूद। और इधर मिठू देख रहा है। मिठू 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 देख रहा है इधर उधर कौन दिख रहा है, कौन बोल रहा है। और नीचे है सासू माँ जो ऊपर से तोड़ तोड़ कर दे रहे हैं बाबू। और सासू माँ उसको बीन रही है। तो अभी ज़्यादा नहीं मतलब कि पका अमरूद है, क्योंकि अभी बहुत छोटा छोटा अमरूद है। और सावन में इस लास्ट में पूरा मतलब कि हम लोग का पेड़ पक जाएगा। इतना कितना सा निकला है, अभी आधा काटे हुए हैं। खास करके इसलिए अमरूद तुड़वाए हैं क्योंकि मेरा हो गया है खांसी। तो सुने हैं कि खांसी में अमरूद फ़ायदेमंद होता है कफ़ के लिए। तो अमरूद को भून कर और उसको नमक डालकर खाने से कफ़ ठीक हो जाता है। तो मैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर मैं अमरूद को बारीक से काट ली हूँ और इसमें नमक डालकर और इसको थोड़ा सा मतलब कि गैस पर भून रही हूँ। इसके बाद फिर खाएंगे इसको तो थोड़ा कफ का आराम होगा। यहाँ पर हमारा अमरूद भून चुका है, बढ़िया से फ्राई हो चुका है। मम्मी यहाँ पे अच्छे से अमरूद को भून कर और इसमें नमक, सेंधा नमक डालकर और इसको खाऊंगी, देखूंगी कि सच में कफ ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। क्योंकि सुने हैं कि अमरूद खांसी कफ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और इसको मतलब अच्छे से भून कर खाने से और ज़्यादा ही इसका लाभदायक होता है अमरूद। तो सबसे पहले मैं मम्मी को जा रही हूँ, ये प्लेट में निकाल रही हूँ मम्मी को देने के लिए। तो उनको देंगे, उसके बाद हम खाएंगे। तो देखेंगे कि कैसा मतलब कि सच में ठीक हो रहा है कि नहीं। पहली बार मैं ट्राई कर रही हूँ तो सोची कि आप लोग से शेयर कर दूँ कि मतलब कि आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि हाँ ये सही है कि नहीं है। अगर आप लोग को पता होगा तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि मतलब अमरूद खाने से कफ खांसी ठीक होता है कि नहीं। मेरा बहुत ज़्यादा ही मतलब खांसी हो गया है, बहुत दवाई सुई करवा लेकिन सही नहीं हो रहा है। तो मैं सोची कि अब दवाई ववाई नहीं करवाएंगे, क्योंकि अब आयुर्वेदिक चीज़ से ही देखेंगे ट्राई करके कि ठीक हो रहा है कि नहीं। तो मतलब कि मैं सुनी कि अमरूद से भी सही होता है कफ। तो आज ट्राई करते हैं। और अपने पेड़ का ताज़ा अमरूद खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो चलिए देखते हैं। तो हमने अमरूद खा लिए हैं और देखते हैं कि खांसी सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यही छोटा सा वीडियो था बस। और अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा कि कैसा जो भी वीडियो आए आप लोग के पास सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए। तब तक के लिए टाटा बाय, टेक केयर।